अप्रैल 1988 को अमेरिका की बोइंग 737 एरोप्लेन हीलो एयरपोर्ट से होनोलुलु के लिए उड़ान भरती है। 50 मिनट में ये प्लेन 24,000 फीट की ऊंचाई पर पहुंच जाती है, लेकिन तभी अचानक एक धमाकेदार आवाज के साथ फ्लाइट की छत उखड़ जाती है। इस खतरनाक स्थिति में पायलट रॉबर्ट और को पायलट मैंडेलिन ने प्लेन पर सवार 94 यात्रियों की जान कैसे बचाई, जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। दरअसल जब प्लेन की छत उखड़ी तब मैंडेलिन प्लेन को उड़ा रही थी, लेकिन इसके तुरंत बाद रॉबर्ट ने कमान संभाली और दोनों ने फ्लाइट को 13 मिनट के अंदर सबसे पास वाले एयरपोर्ट पर इमरजेंसी लैंडिंग करा दी। इमरजेंसी लैंडिंग के लिए ये एयरपोर्ट तैयार नहीं था, लेकिन लैंडिंग सेफ रही और विमान पर सवार 95 से 94 यात्री बाल बाल बच गए। इस भयानक हादसे में मात्र एक की जान गई और वो थी एक एयर होस्टेस। बाद में यात्री गेल यामामोटो ने जांच के दौरान बताया कि उन्होंने फ्लाइट में चढ़ते वक्त एक दरार देखे थे, लेकिन इसके बारे में किसी को नहीं बताया। हादसे की जांच में अलोहा एयरलाइंस की मेंटेनेंस टीम को दोषी पाया गया, क्योंकि उन्होंने जांच परख किए बिना ही प्लेन को उड़ाने की इजाजत दिए थे।